Assalamu alaikum students, today we are going to begin with the topic the land and agriculture in Pakistan and South Asia. In this chapter we will study about the main agricultural products of South Asia. Let's begin. First of all, I would like to define you what is agriculture. Students, agriculture is the word of two components, that is agri and culture. Agri means soil and culture means cultivation. अब आपको इससे अंदाज़ा हो गया होगा कि एग्रीकल्चर जो है वो ज़मीन पर की जाने वाली काश्तकारी को कहते हैं. एग्रीकल्चर को उर्दू में ज़रई मसनूआत कहा जाता है. In simple words, agriculture is the process of cultivation of land and soil for production purpose. Pakistan. Pakistan's principal natural resources are arable land and water. In Pakistan, the most agricultural province is Punjab, where wheat and cotton are the most grown. Mango orchards are mostly found in Sindh and Punjab provinces that make Pakistan the world's fourth largest producer of mangoes. Pakistan ke important natural resources jo hai wo arable land aur water hai. Arable land means a land suitable for growing crops, yani wo zameen jahan par काश्तकारी की जा सके. पाकिस्तान का प्रोविंस पंजाब सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चरल प्रोविंस माना जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा वीट और कॉटन ग्रो होता है. इसके अलावा यहाँ पर मैंगो ऑर्किड्स भी सबसे ज़्यादा ग्रो होते हैं. ये सबसे ज़्यादा पंजाब और सिंध प्रोविंस में पाए जाते हैं. इसी वजह से पाकिस्तान में मैंगोज गुड क्वालिटी के पाए जाते हैं. एंड पाकिस्तान इज़ द फोर्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मैंगोज. इरिगेशन इन पाकिस्तान. थ्री मेजर वाटर सोर्सेस इन पाकिस्तान आर रेन वाटर, ग्राउंड वाटर एंड रिवर्स. Irrigation system is not something new. Since olden days, people had devised various methods to water their fields. Some traditional methods of irrigation are Persian wheel, charsa and shaduf. Students, irrigation कहते हैं आप पाशी को. Irrigation is basically a process of water supply to the plant or agriculture. Pakistan के अंदर पानी के तीन ज़राए हैं. Number one, rain water. Number two, underground water. Number three, river water. Farming is saved by the wonderful system of irrigation which is based on these waters. Students, insufficient and uncertain rainfall adversely affect the agriculture. Irrigation helps to increase productivity even in low rainfall. Students, rainwater ko save kar liya jata hai dams aur canals mein taake ye throughout the year agriculture को water supply करता रहे. इस पूरे system को हम irrigation system कहते हैं. पहले ये system तीन devices के through चलाया जाता था. For example, Persian wheel जिसके through water supply किया जाता था, shaduf और charsa. ये तीन old devices हैं जिनके थ्रू हमारा इरिगेशन सिस्टम चलता था. नाउ इरिगेशन सिस्टम इंक्रीजेस द
availability of water supply, which in turn increased the income of the farmers. Forests. Forests are extensive, continuous areas of land dominated by trees. The desired level of forest is 20-30% of the total area of a country. In Pakistan, only about 4.8% of the total area is forested. There are two types of forest in Pakistan. Number one, productive forest. These are mainly natural forests and have high tree densities. Such forests have great commercial value and are mainly used for extraction of timber and other products. Number two, protection forests. These forests are mainly planted by people. They include planting along roads, in parks, and along railway lines. Protection forests have little commercial value as they do not provide valuable species of wood. Students, forest is a large area of land covered with plants and trees. Forest extensive area par phele hue hote hain. Pakistan mein forest ki requirement 20-30% है, लेकिन पाकिस्तान का सिर्फ 4.8% लैंड एरिया पर फॉरेस्ट मौजूद है. फॉरेस्ट टू टाइप्स के होते हैं. नंबर वन, नेचुरल फॉरेस्ट, जहाँ के ट्रीज ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं और इन ट्रीज से जो टिम्बर हासिल की जाती है, टिम्बर मीन्स लकड़ी, उसकी कमर्शियल सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ये फर्नीचर बनाने में, डोर्स बनाने में, पेपर बनाने में, पेंसिल्स बनाने में और बहुत सारी चीज़ों बनाने में इस्तेमाल की जाती है. सेकंड टाइप है हमारे पास प्रोटेक्शन फॉरेस्ट. प्रोटेक्शन फॉरेस्ट के जो ट्रीज होते हैं वो हम रोड्स, पार्क्स, रेलवे लाइंस वगैरह पर लगाते हैं, लेकिन इनकी कमर्शियल सिग्निफिकेंस इतनी ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि ये वैल्यूएबल वुड प्रोवाइड नहीं करते. डेजर्ट इन पाकिस्तान. पाकिस्तान होस्ट 5 मेजर डेजर्ट विच वर हिस्टोरिक फॉरेस्ट. These include Thar Desert in Sindh, Kharan Desert in Balochistan, Katpana Desert in Iskardu, Gilgit-Baltistan, Thar Desert in Bakkar, Punjab, and Cholistan in Bahawalpur, Punjab. Pakistan mein 5 major deserts maujood hain. Number 1, Thar Desert, जो कि सिंध में है. खारान डेजर्ट बलूचिस्तान में मौजूद है. कटपाना डेजर्ट इस्कर्दू में है, यानी जो गिलगित बल्तिस्तान है वहाँ पर ये डेजर्ट मौजूद है. थर डेजर्ट बक्कर में, पंजाब के प्रोवेंस में मौजूद है. चोलिस्तान डेजर्ट बहावलपुर, पंजाब में मौजूद है. वेस्ट एंड स्क्रब लैंड. This forms about 16% of Pakistan. It has poor soil and very little rain, but it will grow rough grass and some tough scrubs. It is used mainly by people wandering with herds of goats and sheep, which are able to live on the poor vegetation, especially in the high part of western Pakistan. पाकिस्तान का 16% हिस्सा वेस्ट एंड स्क्रब लैंड पर मुश्तमिल है. स्क्रब लैंड मींस
land consisting of scrub vegetation. Students, scrub land उस लैंड को कहते हैं जहाँ पर झाड़ियाँ होती हैं. स्क्रब लैंड हैज़ अ वेरी पुअर सॉइल. पुअर सॉइल मीन्स इट कंटेन लो न्यूट्रिएंट्स. इट इज लो फर्टिलिटी सॉइल. इफ वी ग्रो प्लांट्स इन पुअर सॉइल देन द यील्ड विल बी वेरी स्लो बिकॉज ऑफ लैक न्यूट्रिएंट्स. दिस एरिया इज गुड फॉर द पीपल who wandering with herds of goats and sheep which are able to live on the poor vegetation, especially in the high parts of western Pakistan. Farmland. Agriculture is considered the backbone of Pakistan's economy, which relies heavily on its major crops. Pakistan's principal natural resources are arable land and water. Agriculture accounts for about 18.9% of Pakistan's GDP and employs about 42.3% of the labor force. Farmland are the land that is used for farming. Yani jo khet ki zameen hoti hai usko farmland kaha jata hai. पाकिस्तान का 37% लैंड एरिया पर फार्म लैंड है. पाकिस्तान में एग्रीकल्चर को इकोनॉमी की बैकबोन समझा जाता है बिकॉज ऑफ इट्स मेजर क्रॉप्स. पाकिस्तान का 18.9% जीडीपी एग्रीकल्चर से इंक्रीज होता है और 42.3% लेबर अकाउंट्स में जाता है. एग्रीकल्चर इन इंडिया. इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वीट एंड राइस, द वर्ल्ड्स मेजर फूड स्टेपल्स. इंडिया इज करंटली द वर्ल्ड सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सेवरल ड्राई फ्रूट्स, एग्रीकल्चर बेस्ड टेक्सटाइल रॉ मटेरियल्स, रूट्स एंड ट्यूबर क्रॉप्स, पल्सेस, फार्म फिशेस, eggs, coconut, sugarcane and numerous vegetables. India wheat and rice ka second largest producer hai. Iske ilawa India dry fruits, agriculture based textile raw material jaise ke cotton wagaira produce karta hai, tuber crops karta hai. Tuber crops means जो आलू प्याज की फसल होती है वो उसको ट्यूबर क्रॉप कहा जाता है. फार्म फिशेस, एग्स, कोकोनट, शुगर केन एंड न्यूमरस वेजिटेबल्स यहाँ पर ग्रो होती हैं. एग्रीकल्चर इन भूटान. अप्रॉक्सीमेटली 80% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ भूटान आर इन्वॉल्व्ड इन एग्रीकल्चर. Over 95% of the earning women in the country work in the agriculture sector. Rice is a major staple crop. Agriculture in the country also includes cultivation of maize and wheat and other minor cereal crops. 80% population in Bhutan are associated with agriculture. 95% women भूटान में एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करती हैं. राइस यहाँ का सबसे इम्पोर्टेंट फूड क्रॉप है. इसके अलावा मेज यानी मकई, वीट यानी गंदम यहाँ के माइनर सीरियल क्रॉप्स हैं. एग्रीकल्चर इन बांग्लादेश. एग्रीकल्चर इज द लार्जेस्ट एम्प्लॉयमेंट सेक्टर इन बांग्लादेश. A plurality of Bangladeshis earn their living from agriculture. Although rice and jute are the primary crops, wheat is assuming greater importance. Tea is grown in the northeast. Most of the people in Bangladesh are associated with agriculture.
राइस एंड जूट यहाँ के प्राइमरी क्रॉप्स हैं, जबकि वीट यहाँ का मेजर क्रॉप है, इसीलिए इसको ज़्यादा सिग्निफिकेंस हासिल है। इसके अलावा टी बांग्लादेश के नॉर्थ ईस्ट पार्ट में ग्रो होती है। एग्रीकल्चर इन श्रीलंका। द प्राइमरी फॉर्म ऑफ एग्रीकल्चर इन श्रीलंका इज राइस प्रोडक्शन। राइस इज कल्टिवेटेड ड्यूरिंग महा एंड याला सीजन्स। टी इज कल्टिवेटेड इन द सेंट्रल हाइलैंड्स एंड इज अ मेजर सोर्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंज। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड ऑयल सीड्स क्रॉप्स आर ऑल्सो कल्टिवेटेड इन द कंट्री। श्रीलंका भी एक आइलैंड है, यहाँ पर राइस की प्रोडक्शन महा एंड याला सीजन में होती है। महा एंड याला दो मूनसून सीजन्स हैं। महा मीन्स जो सितंबर से मार्च तक का पीरियड होता है उसको महा कहा जाता है, एंड याला मीन्स जो मई से लेकर एंड ऑफ अगस्त तक का जो हमारा पीरियड होता है उसको याला कहा जाता है। इस टाइम पीरियड में राइस की प्रोडक्शन यहाँ पर होती है। इसके अलावा जो सेंट्रल हाइलैंड्स हैं श्रीलंका में, वहाँ पर टी भी ग्रो होती है और वेजिटेबल्स, फ्रूट, ऑयल सीड्स की भी कल्टीवेशन की जाती है और यही क्रॉप्स हमारे फॉरेन एक्सचेंज का सोर्स बनते हैं। एग्रीकल्चर इन मालदीव्स। ड्यू टू द अवेलेबिलिटी ऑफ पुअर सॉइल एंड स्कार्सिनेस ऑफ एरेबल लैंड इन द आइलैंड, एग्रीकल्चर इज लिमिटेड टू ओनली अ फ्यू सब्सिस्टेंस क्रॉप्स सच एज कोकोनट, बनाना, ब्रेड फ्रूट, पपायास, मैंगोस, टारू, बेटल, चिलीज, स्वीट पोटैटोस एंड अनियन। एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूट्स अबाउट 6% ऑफ जीडी। मालदीव्स एक आइलैंड है, यहाँ पर पुअर सॉइल है, यहाँ की लैंड एरेबल नहीं है, इसी वजह से यहाँ का एग्रीकल्चर जो है वो लिमिटेड है। यहाँ पर फ्यू क्रॉप्स ही ग्रो होते हैं, फॉर एग्जांपल कोकोनट, बनाना, ब्रेड फ्रूट, पपाया, तारू, बेटल, चिलीज, स्वीट पोटैटोस एंड अनियन। यहाँ पर एग्रीकल्चर जीडीपी में सिर्फ 6% कंट्रीब्यूशन करता है।